गाइस, स्वागत है मेरे YouTube चैनल में ITS टॉप टीम में। आज हम आए हैं वाटरफॉल यानी झरना। हाँ, केरला की लोकेशन है। आप देखते रहिए, आपको सब हर तरह का मतलब व्यू दिखाऊंगा, हर तरह की चीज़ दिखाऊंगा। देखो, जैसे कि बोला था, हम उस लोकेशन पे पहुंच चुके हैं कि बहुत खूबसूरत नज़ारा है। आप देखेंगे, ये सुपारी है, ये नारियल के पेड़ हैं कुछ, और ये कुछ हमारी टीम है यहाँ पे। हाँ, ये मेरी टीम है। हम सब आए हैं यहाँ पे घूमने के लिए। तो सबसे गुजारिश है कि हमें सबसे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट किया जाए। जितना आप साथ देंगे उतना हम आपका साथ देंगे।